Today we have the Kia Sonet. This is the 1-liter turbocharged petrol engine. It is a 998cc engine and it produces about 113 PS of power and 172 Newton meters of torque. This is a very capable, a very powerful engine. And जहाँ तक बात रही इस गाड़ी की, ये इंजन ये क्रेटा के साथ शेयर करती है, काफी बड़ी हुंडई गाड़ियों के साथ शेयर करती है. And this is a very powerful car as such. GT line से है ये वैसे भी. एक GT badging मिलती है इस गाड़ी को. ये aim करती है एक ऐसी city car बनने का जो कि highway पे भी अच्छा perform करे. एक ऐसी compact SUV जो कि एक budget में आपको एक family friendly. But तो ये कितना average देगी city में? ये गाड़ी city में average देगी about 18.2 का. और highways? Highways में भी ये गाड़ी मतलब 18 to 20 के बीच में देनी चाहिए. This is the claimed average as per Kia. So coming to the looks of the car, Rita, what do you think about the front design? It's beautiful. I like the grill. मतलब ये पूरे design को बहुत अच्छे से complement कर रही है. हाँ, glossy badging. यहाँ पे Kia badging अलग है. हाँ, ये actually पुरानी badging है Kia की. हमारी जो test vehicle है अभी वो पुरानी वाली badging के साथ आई है. अब जो नई badging आ गई है वो Kia लिखा हुआ है सिर्फ. और यहाँ पे एक GT line की badging मिलती है. एक ये grill के नीचे chrome की बहुत अच्छी सी garnish गई हुई है. The LED indicators are also very well complementing. जो पूरी front light units हैं, ये LED units हैं, but जो नीचे fog lamps हैं, ये halogen units हैं. Yes. And coming to the front skid plate, एक grey color का skid look मिलता है यहाँ पे. एक honeycomb grill मिलती है और बीच में एक red finishing GT line में मिलती है आपको खाली. ये GT line की special finishing है, जो chrome housing दी गई है एक fog lamps को. और parking sensors कितने होंगे? पीछे दिए गए होंगे parking sensors और आगे भी दिए गए हैं. 4 parking sensors आ गए हैं. And no cam. No camera, no 360 camera in this car. ये budget car है. ये start होती है about 7 lakhs से and this goes all the way up to 13-14 lakhs. Coming to the tire size of the car, we can see it is a 215/60R16 16-inch wheels. और ये wheels काफी complementing लगते हैं, क्या कहते हैं उसका? Yeah, काफी complementing है. हाँ. I like जो उन्होंने बीच में chrome finish दे रखी है. Yeah, and the Kia badging is finished in a red circle. Red brake calipers मिलते हैं. यहाँ पे body colored ORVMs है. Indicators उसी के अंदर placed हैं यहाँ पे. और ये inside adjustable foldable of course. And यहाँ पे आपको कोई request sensor देखने को नहीं मिलता है. But these handles are finished in chrome from the company. एक आपको यहाँ पे chrome की line देखने को मिलती है. आपको यहाँ non usable but अच्छे काफी अच्छी दिखने वाली roof rails मिलती हैं. एक shark fin antenna मिलता है पीछे यहाँ पे. और ये inside openable fuel tank मिलता है जो कि आप अंदर से खोल सकते हैं. Then coming to the rear profile of the car. We can see यहाँ पे एक अच्छी सी black finishing मिलती है rather than a quarter panel glass. आपको defogger, wiper, high stop lamp इधर देखने को मिलता है. और एक connected car features यहाँ पे UO की तरफ से है. So basically connected car features मिलते हैं आपको. ये GT line की badging यहाँ पे, TGDI motor की badging यहाँ पे, Sonet उधर लिखा हुआ, Kia का logo बीच में. एक यहाँ पे reverse parking camera के साथ. और reverse parking sensors कितने? Reverse parking sensors यहाँ पे मिलते हैं आपको, if I'm not wrong, 2. तो इस गाड़ी में आगे 4 पार्किंग सेंसर आते हैं, पीछे 2. और ऑल एलईडी यूनिट्स हो सकते थे ये, बट यहाँ पे रिवर्स लैंप और इंडिकेटर्स जो हैं वो हैलोजन यूनिट्स हैं. बट अच्छे, काफी अच्छा लुक देते हैं ये जो स्टॉप लैंप्स हैं इनके, एलईडी यूनिट्स. और यहाँ पे दोनों लाइट्स के बीच में एक अच्छी सी लाइट की वो जाती है, स्ट्रिप जाती है. रात में इस गाड़ी का लुक काफी एक डिसेंट आता है. फेक एग्जॉस्ट के यहाँ पे 2 बने हुए हैं और जो रियल एग्जॉस्ट है वो लेफ्ट साइड में नीचे प्लेस होगा ऑफ कोर्स. And with that, let's talk about its boot space. Yes, of course, let's talk about the boot space of the car. Oh, there's immense. हाँ, मतलब अपने साइज के हिसाब से ये गाड़ी डिसेंट बूट स्पेस ऑफर करती है आपको. और यहाँ पे एक पार्सल ट्रे दी गई है, एक इंटीरियर लाइट है बूट के लिए. यहाँ पे एक सब वूफर भी प्लेस्ड है जो कि इसके साउंड सिस्टम, कौन सी कंपनी का है? बोस साउंड सिस्टम का पार्ट है. एंड कमिंग टू द रियर स्पेयर टायर, सो दिस इज R15. ये एक छोटा स्पेयर टायर है, अगेन कॉस्ट कटिंग की गई है. एक स्टील व्हील दिया गया आपको रियर स्पेयर टायर में. बट लगेज स्पेस काफी अच्छा दिया है. हाँ, लगेज स्पेस काफी अच्छा दिया होगा.
let's move to the side. And as we can see from the interiors, ये काफी flat आपको floor मिलता है. Decently comfortable seats लग रही हैं ये. And these are fabric upholsteries combined with fake leather, faux leather upholsteries. Moving to the front seats. अंदर आपको driver seat height adjust मिलता है. Although seats are manual right here. और इसके अलावा अंदर से एक basic ही look है. काफी किया design है इसका. मतलब कोई अलग feature नहीं है but एक ऑल इन ऑल गुड प्लेजेंट इट इसका एक सबसे अच्छा इंटरेस्टिंग फीचर मुझे लगता है जो किया की जो की है इस कार की सो इस की में जो होल्ड बटन है तो अगर आपकी कार लॉक्ड है और आप इसे लॉन्ग प्रेस करें तो ये कार अपने आप अनलॉक हो जाती है एंड अगर जैसे कि आपकी कार बहुत देर तक सनलाइट में खड़ी है और आपको एसी चलाना है तो आप अपने आप इसको होल्ड बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे और कार स्टार्ट हो जाएगी बट वो सिर्फ 3 मिनट तक ही रहती है स्टार्ट सो अगर आप 3 मिनट के अंदर अंदर कार में नहीं गए तो वापस से लॉक हो जाती है सो आई लाइक दिस फीचर वेरी नाइस फीचर एंड विद दैट वी कम टू द रिक्वेस्ट सेंसर दैट इज प्लेस्ड राइट हियर एंड देयर इज अ डीसीटी बैजिंग ओवर हियर इंडिकेटिंग दैट दिस इज अ डुअल क्लच ट्रांसमिशन अ 7 स्पीड डुअल क्लच टू बी प्रिसाइज ये काफी एक अच्छा ट्रांसमिशन दिया गया है इस प्राइस पॉइंट में डुअल क्लच ट्रांसमिशन आना बहुत अच्छी बात है This actually used to be Volkswagen Sportage, मगर अब किया ने इसको ले लिया है dual clutch transmission आ रहा है यहाँ पे and let's move inside the car. Coming to the rear seats of the car, this car gets you know pretty comfortable seats, yeah. decent legroom, decent knee room, thigh support थोड़ा सा lacking है and when you see the door pockets of the car, you get a tiny bottle holder, एक आधे लीटर की bottle यहाँ आ सकती है, बहुत ज़्यादा space नहीं है. एक लेदर फिनिश मिलता है आपको डोर पैड के लिए यहाँ पे आपको पावर विंडो के स्विचेस मिलते हैं बोस का ऑडियो सिस्टम मिलता है आपको एंड अ क्रोम फिनिश फॉर द डोर हैंडल अपार्ट फ्रॉम दैट देयर इज अ हैंडल टू होल्ड ऑन टू एंड अ हुक फॉर योर क्लोथ्स एंड देयर इज अ लाइट प्लेस्ड इन द सेंटर एंड डीसेंट लेग स्पेस है लाइक मेरे को तो अंडर थाई सपोर्ट भी मिल रहा है मेरी हाइट को कंसीडर करा जाए तो यहाँ पे आपको एक यूएसबी चार्जिंग सॉकेट और एक गबी होल मिलता है बीच में लेट्स लुक एट द हैंडरेस्ट आपको यहाँ पे हैंडरेस्ट मिलता है जिसके अंदर दो कप होल्डर्स होते हैं दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं आपको और दो प्रॉपर सीट बेल्ट मिलती है फॉर द रेयर पैसेंजर्स एंड अपार्ट फ्रॉम दैट देयर इज नॉट मच टू टॉक अबाउट इन बट हाँ ये कह सकते हैं आप कि अगर आप तीन लोग बिठाना चाहते हैं तो द फ्लोर इज रिलेटिवली फ्लैट आप तीन लोग कंफर्टेबली बिठा सकते हैं ऑल्दो ये कार थोड़ी सी कम वाइड है अगर थोड़ी और ज्यादा वाइड होती तो तीन एडल्ट्स बहुत कंफर्टेबल होगा उसके लिए लेग रूम बहुत कम हो जाएगा यस सो विद दैट लेट्स मूव टू द फ्रंट सीट ऑफ द कार सो नाउ कमिंग टू द फ्रंट सीट ऑफ द कार दिस कार गेट्स अ प्रीटी गुड टच स्क्रीन सिस्टम ओवर हियर And it's a pretty sleek unit. It's got the basic features. It can also like it can work very smoothly. आप यहाँ पे map, navigation, radio सब कुछ control कर सकते हैं. And go on a scuba diving. Let's see. Get on a zip line in some kind of a sport. Decent speaker quality मिलती है, but आपको Bose के हिसाब से हाँ you would expect better. बट ऑल इन ऑल एक अच्छी स्पीकर क्वालिटी मिलती है आपको यहाँ पे एंड अपार्ट फ्रॉम दैट यू कैन सी दैट दिस टच स्क्रीन इज अ वेरी कॉम्प्लीमेंटिंग पार्ट टू द इंटीरियर यू कैन सी दैट देयर इज अ वेरी ग्लॉसी फिनिश टू द इंटीरियर एंड यहाँ पे बोस लिखा हुआ है एज अ वेरी प्रोमिनेंट इवन एसी इवेंट्स में भी इन्होंने बहुत अच्छी फिनिशिंग दी गई है एग्जैक्टली एंड देयर इज अ कबी होल प्लेस्ड हियर यूएसबी सॉकेट ओवर हियर अ चार्जिंग सॉकेट ओवर हियर एंड अ 12 वोल्ट पावर सॉकेट ओवर हियर जो गियर बॉक्स है उस मतलब जो गियर लिवर है उसके चारों तरफ भी एक अच्छी काली ब्लैक ग्लॉसी फिनिशिंग जो एसी के पास है यस एग्जैक्टली तो ऑल इन ऑल इंटीरियर्स काफी अच्छे लगते हैं इस गाड़ी के देन व्हेन वी लुक इनसाइड देयर इज अ सेमी एनालॉग सेमी डिजिटल क्लस्टर ओवर हियर जिसमें आपको टैकोमीटर जो है वो एनालॉग मिलता है स्पीडोमीटर जो है वो डिजिटल मिलता है और बाकी सारी चीजें भी डिजिटल मिलती है अपार्ट फ्रॉम द टेम्परेचर एंड द फ्यूल मीटर वो भी एनालॉग मिलते हैं जो वार्निंग लाइट्स हैं वो ऊपर प्लेस्ड है ज्यादातर एंड आप सनरूफ को देख सकते हैं यहाँ अंदर एक गाड़ी के सनरूफ भी दी गई है ये भी एक काफी अच्छा पार्ट है इस गाड़ी का सो ओपनिंग द सनरूफ ऑफ द कार इट्स अ वेरी टाइनी सनरूफ मगर इनफ टू लेट द एयर इन एंड इसके साइज के हिसाब से थोड़ी छोटी सनरूफ यू कैन सी द वाइपर्स वर्क ओके ओके
they're not too great, but they do their job well. And there are steering mounted controls over there. Steering में भी एक glossy finish दिया गया है कि यह logo यहाँ मिलता है आपको, और उसके बाद यहाँ पे एक speaking के लिए button है, एक call cut और उठाने के लिए button है, mode change करने के लिए button है. You get the traction control switch over here and also the cruise control is placed over here. So all in all आपके मतलब सारे controls reach में रहते हैं. The right side is for the headlights and the left side is for the wipers, shocks. जो एसी आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है, बट इनके सारे बटन दिए गए हैं. एक 360 डिग्री व्यू बटन मिलता है आपको यहाँ पे कैमरे में, जिससे आप देख सकते हैं अपना 360 कैमरा. एंड डज दिस कार हैव एयर प्यूरिफायर? दिस कार डज कम विद एन एयर प्यूरिफायर. उसमें यहाँ पे AQI आपको इंडिकेट भी होती है. हाउ मच स्पेस इज द ग्लव बॉक्स? इट्स गुड, इट्स डीसेंट इनफ टू स्टोर लाइक पेपर्स और आप सैनिटाइजर में भी कैन स्टोर. एग्जैक्टली, बट ये कूल वाला ग्लव बॉक्स है. ओके, but when you come to see the front armrest, you can actually see that it's placed at a decent height and ye openable hai. aur yahan pe aapka air purifier placed hai. yahan thodi si jagah di gayi hai aapko, do cup holders aur ek manual handbrake yahan pe milte hain. and apart from that, let's check the sun visor of the car. I get a receipt holder, you get a mirror, but we both don't get lights. And at this price point, it's expected to not get any lights, sir. What about the door pockets? We have a sunglass holder as well. And door pockets, I do have a bottle holder, a tiny cubby hole, and a tiny cubby hole here as well. So you also get automatically adjustable IRVM, जिसमें आपको connected car feature और SOS buttons यहाँ पे मिलते हैं, जो आप press करके मतलब help बुला सकते हैं अपने लिए in case of a bad situation. And with that, we've come to an end of the interior features of this car. Let's take this out for a drive. So with this, we start our review of the drive, and we put our right foot on the accelerator, left foot on the brake. The car revs all the way up till 1500 RPM. That's all, and we launch. So it picks up pace pretty quickly, and okay, you can feel these. Speed breakers. All in all, the performance isn't great. It's not very inspiring, but yeah, the car moves decently. But a lot of sound, you know, creeps in. हाँ, मतलब ये turbo petrol engine है तो इसकी sound creep in करती है. इसका suspension also थोड़ा सा harder side पे है. It's not on the soft end. And the lights perform well at night. We can see that for sure. And that is a very good thing of the car. With that, we can also see some features like the ventilated seats and all that have been inside, and the traction control features like snow, mud, sand makes you feel like an SUV. But आप जब इसको corner करते हैं, तब ये गाड़ी एक असली SUV की तरह feel होती है, क्योंकि जो body roll है, वो decently present है. Steering आपको दूसरी side push करता है. All in all, electronic steering wheel है, तो बहुत ज़्यादा response भी नहीं है इसमें. But how do you think is the comfort of the car? Bouncy लगती है थोड़ी सी ride. हाँ, bouncy लगती है, but मुझे ये car smooth लगी. काफी बटरी सी है इसकी ड्राइव. हाँ, मतलब इन जनरल इसकी ड्राइव में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है. हाँ, मतलब अगर रोड सही है, सीधी हाईवे पे से ड्राइव कर रहे हो, सो इट्स इंडीड अ वेरी स्मूथ कार. बट अगर स्पीड ब्रेकर्स हैं और बम्प्स हैं, तो आपको वो डेफिनेटली फील होंगे. उस मामले में स्मूथनेस नहीं है इसकी. एंड अगर आपकी स्पीड काफी तेज है, सो आपको काफी ज्यादा तेज स्पीड ब्रेकर. आप बात करें सेफ्टी फीचर्स के मामले में, तो ये काफी अच्छा परफॉर्म करती है. काफी अच्छे सेफ्टी फीचर्स दिए गए इसमें. ABS, EBD, ट्रैक्शन कंट्रोल, ऑल ऑफ दैट इज अवेलेबल. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, यू कैन सी दैट द पिकअप इज डीसेंट. जो ऑटोमेटिक गियर बॉक्स है इसका, DCT है, वो काफी अच्छा परफॉर्म करता है. एक सिटी ट्रैफिक में आपको जो लैग फील होना चाहिए, वो बिल्कुल भी नहीं फील होता है. एक ऑटोमेटिक के हिसाब से यू गेट स्मूदर गियर शिफ्ट्स, यू गेट अ वेरी कंफर्टेबल राइड, यू गेट टू बी अ हैसल फ्री सिटी ड्राइवर अगर आप ये गाड़ी ड्राइव करें तो, विच इज़ वन ऑफ द वेरी गुड थिंग्स ऑफ दिस कार. बाकी अगर आप बात करें इसकी स्पीड वगैरह की, तो स्पोर्ट मोड में भी ये गाड़ी ठीक ठाक ही परफॉर्म करती है. बहुत अच्छा तो नहीं. आप देखते हैं इसका टर्निंग रेडियस कैसा है. एक पतली सड़क पर यू टर्न लेके क्या हमें 3 पॉइंट करना पड़ता है, या फिर एक बारी में ये गाड़ी टर्न हो जाती है. जब आप इससे अर्जेंटली पिकअप लेने को बोलते हैं, व्हेन यू वांट टू ओवरटेक इन द सिटी, तब बहुत ज्यादा कुछ रिस्पांस नहीं मिलता है आपको.
सिर्फ इंजन की रेविंग साउंड आती है अंदर और पिकअप बहुत एक 5 सेकंड बाद यू गेट अ पुश बैक इन द सीट व्हिच इज अ वेरी यू नो अ वेरी डिसअपॉइंटिंग थिंग फ्रॉम अ कार ऑफ इट्स प्राइस पॉइंट एक 14-15 लाख रुपए की गाड़ी जो कि आपको मतलब प्रॉमिस करती है कि एक अच्छी कार ऑफ इट्स नेम एंड ब्रांड एग्जैक्टली बिकॉज़ किया आई थिंक इट्स मैन्युफैक्चरिंग बहुत अच्छी कार्स बट कुछ फ्लॉज तो है ऑल इन ऑल अगर आप स्टेबिलिटी की बात करें तो वो ठीक ठीक है एक अच्छी खासी आपको यू नो सस्पेंशन में थर्ड मिल जाती है सस्पेंशन क्वालिटी बहुत ग्रेट में नहीं कहूँगा बट फीचर वाइज हाँ ये कार बहुत ज़्यादा ही फुलफिल्ड है एक अच्छा एयर प्योरीफायर से लेके टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम से लेके बट सब कुछ ही मिल जाता है स्पीड ब्रेकर्स या बम्स आते हैं तो ही आपको लाइक बॉडी मूवमेंट्स फील होते हैं बट वैसे आपको ज्यादा बॉडी रोल्स फील नहीं होते अगर आप एक अच्छी तेज गाड़ी अपने लिए चूज कर रहे हैं इस बजट में तो मे बी दिस इज नॉट द फर्स्ट ऑप्शन मगर फिर भी आपके लिस्ट में ये गाड़ी रहेगी एंड वी रिकमेंड यू टू गो फॉर दिस कार एंड विद दैट लेट्स कम टू द एंड ऑफ द ड्राइव रिव्यू And do like this video, do share it amongst your friends. And subscribe the channel. Subscribe to the channel, guys. So what do you think about the Kia Sonet? I like this car and I would like to drive it. Really?